बंदा आया था तो वो इतना तेज आया था मेरी गन चेंज नहीं हुई। Enemies भाई ahead. कोई नेड फेंका? नेड किसने फेंका? Okay. मैं तो नहीं आ रही। आओ हुजूर तुमको सोने ही चलूं। चलो ना इनके लिए गाड़ी लेके आते हैं, यहाँ पर गाड़ी मिलेगी। नहीं भैया मैं तो पैदल ही जाऊंगी। तो चलो ना भाई, यहाँ पर गाड़ी होगी, गाड़ी होगी, गाड़ी होगी। लेफ्ट करो, लेफ्ट करो। हाँ इसमें गाड़ी, यहाँ गाड़ी खड़ी होगी। ओ भाई साहब गाड़ी नहीं है आज यहाँ पर। पेटियाँ मिल रही हैं यहाँ पर तो। Bring up voice chat. ठीक है भाई, यहीं रोक दो, यहीं रोक दो, यहीं रोक दो। मुझे लगा पड़ गई। आगे के अब लिए चल तो रहा है। एक बंदा तो रह गया है, एक ही बंदा तो रह गया है। अबे हाँ, अबे भाई आओ जल्दी, फिर आओ। तो यार मैंने, यार एक बंदा मारने देना, लास्ट वाला प्लीज। आ रहे हो आप लोग या गाड़ी लेके आऊं? आ रहा हूँ, चलो मैं गाड़ी मैं लेके तो आ आता हूँ। रही हूँ। मैं नहीं नहीं मैं तो पैदल ही आऊंगी भाई। दोस्त दोस्त ना रहा। ये गाना तो मैं बड़े अच्छे से लय में गाऊं। गाओ गाओ गाओ। जिंदगी हमें तेरा एतबार Excellent work. एतबार। देख रहे दोस्त दोस्त ना दुश्मन न करे क्या। दोस्त ने जो काम किया। भाई रिवाइव नहीं दिया। बंदा कहाँ गया? उसे ऑल पे बोलो आत्मसमर्पण कर दे। देख 4 बंदे वहशी दरिंदों की तरह ढूंढ रहे तेरे को। वो पता चला सबसे पहले वे, अच्छा वहशी दरिंदे। अभी रुको बेटा, बताता तुम्हें एक ही बम से नॉक करता हूँ। नाम बता तू। गाड़ी आई कहाँ? अरे हाँ, मेरे पास है। गलत बात है। अच्छा नहीं लगा मेरे को। एक भी बंदा नहीं मारा मैंने यार, इवन डैमेज भी नहीं दिया किसी एक को।